अरे आया नहीं क्या यार, मेरी ये टाइम ट्रैवल मशीन खराब हो गया, तो ठीक नहीं, तो मैं आ गया बस। अरे यार ये मेरी ना मशीन खराब हो गई है, इस कारण थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाता है। तो यार बात ऐसी है कि मेरे इंस्टाग्राम का डीएम फुल पड़ा है, फ्री फायर पीसी बिल्ड, फ्री फायर फ्री फायर फ्री फायर। कमेंट सेक्शन देखो तो वहां भी फ्री फायर फ्री फायर फ्री फायर हो रखा है यार। तो मैं क्यों ना एक फ्री फायर का मतलब पीसी बिल्ड लेके आ जाए। मतलब फ्री फायर क्या, आप फ्री फायर, बीजीएमआई, वेलोरेंट, माइनक्राफ्ट जैसी गेम खेल भी सकते हो, साथ में स्ट्रीमिंग भी कर सकते हो इस पीसी में। तो मैं लेके आया हूँ आज फुल सेटअप पीसी बिल्ड अंडर 50,000, जिसमें आपको मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस एक बिल्ड देखने को मिल जाएगा बड़े आराम से। और इसकी ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करूँ तो इसमें आप एक एडिटिंग भी कर सकते हो 2K तक की, और जितनी भी ट्रिपल ए टाइटल जैसी गेम है उनको आप खेल भी सकते हो इस पीसी में बहुत ही इजीली। तो बिना टाइम वेस्ट करे करते हैं वीडियो को शुरू। मेरा नाम है कशिश और आप देख रहे हो टेक्नो कैश। अगर आपका भी इंटरेस्ट है ऐसे ही पीसी रिलेटेड कंटेंट में, गेमिंग पीसीज में गाइज, तो अब तक क्या कर रहे हो यार, नीचे से सब्सक्राइब का बटन उसको प्रेस कर दो, साथ में बेल आइकन को भी, क्योंकि फ्यूचर में हमारी जो वीडियो आएगी सबसे पहले मिलेगी आपको उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिल्ड को। तो गाइज बिल्ड स्टार्ट करने से पहले आपको एक बात बोलूंगा, इस बिल्ड में हम सारे ही कंपोनेंट्स बिल्कुल ब्रांड न्यू यूज कर रहे हैं और साथ में एक डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस बिल्ड को। जो हमारा फर्स्ट कंपोनेंट है वो है प्रोसेसर। प्रोसेसर जो इस बिल्ड में यूज कर रहे हैं हम इंटेल का i5 10400F। ये एक 10th जनरेशन का प्रोसेसर है। इसमें आपको 6 कोर एंड 12 थ्रेड्स देखने को मिल जाते हैं। इसकी मैं बेस क्लॉक की बात करूं तो वो 2.9 गीगाहर्ट्ज एंड बूस्ट क्लॉक इसकी 4.3 गीगाहर्ट्ज है। इसमें आप 2666 मेगाहर्ट्ज तक की रैम ही सपोर्ट करता है बेसिकली, तो वही यूज कर सकते हो इसमें आप। यार ये प्रोसेसर मेरा यूज करने का मेन मोटिव ये था कि इसमें आपको 6 कोर 12 थ्रेड देखने को मिल जाते हैं, और साथ में इस बजट में हमें यही प्रोसेसर मिलता है, इसमें मल्टी थ्रेडिंग का ऑप्शन हमें देखने को मिल जाता है, जो आपको स्ट्रीमिंग गेमिंग दोनों करवा देगा बहुत ही इजीली। तो इसकी अगर मैं प्राइसिंग की बात करूं, प्राइस से पहले आपको एक बात बोलूंगा यार मैं, कि अभी कमेंट सेक्शन में आएगा कि इंटेल, आपने इंटेल क्यों यूज करा, AMD की परफॉर्मेंस और भी अच्छी है यार। मानता हूँ AMD की परफॉर्मेंस अच्छी है, लेकिन इंटेल यार गेमिंग में बहुत अच्छा रहता है, मतलब थोड़ा सा अप रहता है AMD से इन्हीं प्रोसेसर्स के आसपास, मतलब 3600 के आसपास जितने सीरीज के प्रोसेसर्स हैं उनके आसपास। यार मानता हूँ Ryzen 3600 बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है, लेकिन यार हमें बजट को भी देखना है, वो हमें 18K मिलेगा या हमें 14K में मिल रहा है। तो बेसिकली मुझे इसीलिए यूज कर रहा है। इसकी प्राइसिंग की बात करूँ मैं तो आपको प्राइम ABGB से देखने को मिल जाएगा बड़े आराम से 14,000 अप्रोक्स 400 समथिंग का, वहां से बाय इसको कर सकते हो। तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट की साइड, जो कि है मदरबोर्ड। मदरबोर्ड जिस बिल्ड में यूज कर रहे हैं वो गैलेक्सी तरफ से आने वाला H410। बेसिकली यार बिल्कुल ही एंट्री लेवल का मदरबोर्ड है, ज्यादा एक्सपेक्टेशंस इस मदरबोर्ड से मत रखना। हाँ, इंटेल की 10th जनरेशन को सपोर्ट करता है तो ये प्रोसेसर इसमें चलेगा। इसमें आपको 2 रैम स्लॉट देखने को मिल जाएगी, एक NVMe स्लॉट देखने को मिल जाएगा, और बाकी सारी पोर्ट्स में आपको अवेलेबिलिटी इस मदरबोर्ड में है। और इसकी प्राइसिंग की बात करूं मैं, आपको ये प्राइम ABGB देखने को मिल जाएगा 5075 रुपीज का, बड़े आराम से वहां से बाय कर सकते हो। तो गाइज अब चलते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट की साइड, जो कि है रैम। रैम जिस बिल्ड में यूज कर रहे हैं हम वो है क्रूशियल की 8GB की सिंगल स्टिक, जो बेस्ड एट 2666 मेगाहर्ट्ज पर यार। और इसमें अच्छी हीट सिंक देखने को मिल जाती है, मतलब हीट सिंक में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। 10 ईयर की अप्रोक्स लाइफ टाइम आपको वारंटी देखने को मिल जाती है यार। और यार मैंने 2666 मेगाहर्ट्ज की रैम इसलिए यूज करी बेसिकली इस बिल्ड में कि आपका मदरबोर्ड 2666 मेगाहर्ट्ज की रैम ही यूज करता है। इसके ऊपर लगाना मतलब बेवकूफ़ी होगी, वो ऑलरेडी ऑटोमेटिकली डिफॉल्ट मेगाहर्ट्ज पे चलनी शुरू हो जाएगी बेसिकली। तो इसलिए हमने इसी रैम को यूज करा है इस बिल्ड में। अगर इसकी प्राइसिंग की बात करूं तो आपको कैलरन कंप्यूटर से 3500 समथिंग की देखने को मिल जाएगी, वहां से आप बाय कर सकते हो। तो गाइस अब चलते हैं उस कंपोनेंट के साथ जिसका आप बहुत टाइम से वेट कर रहे थे, उसका नाम है ग्राफिक कार्ड। तो ग्राफिक कार्ड बताने से पहले आपको एक बात बोलूंगा मैं कि इस टाइम पर जहां पूरी मार्केट में ग्राफिक कार्ड के प्राइस इतने ज्यादा हाई हैं, उस सबको मैंने देखते हुए एक ऐसा बजट का ग्राफिक कार्ड यूज करा है इस बिल्ड के अंदर यार, जो आप बाद में अपग्रेड भी कर सकते हो इसी बिल्ड में, क्योंकि बिल्ड पूरी फ्यूचर प्रूफ है यार। बड़े आराम से आप RX 570 1650 सुपर ऐसा कार्ड भी इस बिल्ड में यूज कर सकते हो। तो गाइज जो हम कार्ड इस बिल्ड में यूज कर रहे हैं वो है बेसिकली AMD की तरफ से आने वाला RX 550 ग्राफिक कार्ड। बेसिकली ये 2GB ग्राफिक कार्ड है, जिसमें आपको GDDR5 मेमोरी देखने को मिल जाती है। इसके स्ट्रीम प्रोसेसर्स की बात करूं तो आपको 512 स्ट्रीम प्रोसेसर्स देखने को मिल जाते हैं।
इसकी इंजन क्लॉक की बात करूं तो आपको 1183 मेगाहर्ट्ज की इंजन क्लॉक देखने को मिल जाती है गाइस। तो अब मैं बात करता हूं कि ये जो प्रोसेसर की परफॉर्मेंस है वो गाइस देखो, जितने भी ट्रिपल टाइटल्स होंगे उस सबको तो रन ये प्रोसेसर करवाएगा, आपको एक एक्सपीरियंस दे देगा प्लेबल बड़े आराम से। रही बात फ्री फायर एंड BGMI गाइस, ये एक मोबाइल की गेम्स है जिनको आप पीसी पर खेलते हो एमुलेटर के थ्रू, तो बड़े आराम से आपको 60 FPS मिलेंगे इन दोनों गेम्स के अंदर। वेलोरेंट की स्ट्रीमिंग भी करवा के देगा बड़े इजीली आपको, और माइनक्राफ्ट के पूछो ना भाई, बड़े आराम से इन 4 गेम्स की स्ट्रीमिंग आपकी हो जाएगी। बाकी सारी गेम्स का एक्सपीरियंस आप इस फील्ड के अंदर ले सकते हो, क्योंकि यार कुछ ऐसे स्ट्रीमर्स भी हैं आज के टाइम पर जो 1030 कार्ड के साथ भी स्ट्रीमिंग कर रहे हैं और अपने चैनल को चला रहे हैं बड़े आराम से यार। अगर मैं इसकी प्राइसिंग की बात करूं तो आपको द वैल्यू स्टोर पर देखने को मिल जाएगा ये 7500 का, बड़े आराम से आप वहां से इसको बाय कर सकते हो गाइस। तो जहां पर हमने ऐसा बिल्ड कर लिया है तो वहां पर हमें पावर सप्लाई भी अच्छी यूज करनी चाहिए। तो हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है वो है पावर सप्लाई। पावर सप्लाई जिस बिल्ड में यूज कर रहे हैं वो एंटेक की 450 वॉट की पावर सप्लाई। ये एक वाइट सर्टिफाइड पावर सप्लाई है, इस बिल्ड के लिए मोर देन इनफ है यार। और फ्यूचर में आप कोई कार्ड भी ऐड करते हो 1650 सुपर जैसा या RX 570 जैसा, तो उस कार्ड को बड़े आराम से चला देगी, कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली। प्राइसिंग की बात करूं आपको स्मार्ट टेक्नो देखने को मिल जाएगी 2400 की बड़े आराम से। तो गाइज अब चलते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट है जो कि है स्टोरेज। स्टोरेज जिस बिल्ड में यूज कर रहे हैं हम, एक तो यूज कर रहे हैं SSD जो आती है क्रूशियल की तरफ से 120 GB की SSD जो देखने को मिल जाएगी हमें स्मार्ट टेक्नो की वेबसाइट से ही 2250 रुपीज की बड़े आराम से यार। तो यार मैं आपको रिकमेंडेशन करूंगा कि भाई 120 GB की यूज मत करना, कम से कम 240 GB की ही यूज करना साटा SSD यार। और जो हम इसमें हार्ड ड्राइव यूज कर रहे हैं वो सीगेट की तरफ से आने वाली 1 TB की 7200 RPM पे बेस्ड हार्ड ड्राइव, ये भी हमें स्मार्ट टेक्नो की वेबसाइट से देखने को मिल जाती है 3400 की, आप वहां से बाय कर सकते हो। ध्यान रखना कि 7200 RPM की हार्ड ड्राइव ही बाय करना किसी भी ब्रांड की करो आप, ठीक है ना। तो गाइस अब चलते हैं अपने नेक्स्ट कंपोनेंट की साइड जो कि है कैबिनेट। या कैबिनेट की चॉइस आपके ऊपर भैया, मेरे लिए तो तुम्हें पसंद आती नहीं, क्योंकि मैं लेता हूँ बजट के हिसाब से, आपकी जैसी पॉकेट वैसी कैबिनेट ही आप लेना यार। जो मैं यूज कर रहा हूँ इस बिल्ड में वो है चिप्रोनिक्स तरफ से आने वाली MX1 मिड टावर कैबिनेट। इसमें आपको फ्रंट में एक RGB स्ट्रिप देखने को मिल जाएगी, एग्जॉस्ट फैन आपको एक RGB देखने को मिल जाएगा, साइड में टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिल जाएगा और PSU श्राउड भी देखने को मिल जाता है इसमें। प्राइसिंग की बात करूं Amazon से देखने को मिल जाएगी बड़े आराम से आपको, वहां पर आपको 2500 के आराम से देखने को मिल जाती है, वहां से आप बाय कर सकते हो। तो गाइस 40,000 में हमारा यहाँ पर PC बिल्ड होता है बिल्कुल ही कंप्लीट। अगर आपके पास मॉनिटर कीबोर्ड माउस है तो आप वही कंपोनेंट यूज कर सकते हो और अब 40,000 में आपका बिल्ड यहाँ कंप्लीट होता है, जिसमें आप फ्री फायर, वेलोरेंट, माइनक्राफ्ट एंड BGMI जैसी गेम को स्ट्रीमिंग कर सकते हो। जो हम इस बिल्ड में यूज कर रहे हैं मॉनिटर बेसिकली वो है LG तरफ से आने वाला मॉडल नंबर स्क्रीन पे आपको कहीं दिख जाएगा। तो मैं इसकी फीचर्स की बात करूं तो भर भर के इसमें फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। 75 हर्ट्ज का आपको इसमें रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है, 1080 में फुल HD मॉनिटर देखने को मिल जाएगा, 22 इंच का ये मॉनिटर है। इसमें आपको 5 मिली सेकंड्स का रिस्पॉन्स टाइम देखने को मिल जाएगा, वॉल माउंट देखने को मिल जाता है, AMD FreeSync टेक्नोलॉजी भी देखने को मिल जाती है यार। तो भर भर के फीचर इसके अंदर है, इसको कंसीडर कर सकते हो। आपकी इसकी प्राइसिंग की बात करूं मैं तो आपको ये देखने को मिल जाएगा बड़े आराम से कैलन कंप्यूटर पे ही 90 to 100 का, वहां से आप इसको बाय कर सकते हो। तो नेक्स्ट कंपोनेंट हमारा कीबोर्ड माउस। कीबोर्ड माउस जो इस बिल्ड में यूज कर रहे हैं वो है जेब्रॉनिक्स तरफ से ट्रांसफॉर्मर आने वाले कीबोर्ड माउस का कॉम्बो है बेसिकली। इसमें आपको कीबोर्ड में भी RGB देखने को मिल जाएगी, माउस में भी RGB देखने को मिल जाएगी, आपको बिल्ड केबल देखने को मिल जाती है। तो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी भी इसकी बहुत अच्छी है, परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी है इस वाले कीबोर्ड माउस की। मेरे यार ये वाले ये गंदे से जो इससे तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। मैंने इतने कॉस्टली भी कॉस्मिक बाइट के, लेकिन बकवास क्वालिटी के यार ये कीबोर्ड माउस। तो इसकी प्राइसिंग की बात करूं आपको Amazon से देखने को मिल जाएगा बहुत ही आराम से। वैसे तो इसकी कॉस्ट यार मैं बात करूं 1200 है, इस टाइम पर ये 1400 का मिल रहा है यार Amazon पे। ट्राई करना ऑफलाइन मार्केट से मिल जाए, हाँ कोशिश करना आपने सारे प्रोडक्ट ही ऑफलाइन मार्केट से बाय करने का, क्योंकि आपको कम से कम ना आप अप्रोक्स 1000 से 2000 रुपीज सेव कर लोगे अपने पूरे इस बिल्ड में अगर ऑफलाइन ट्राई करते हो तो गाइस मैं अब बात करता हूं इस बिल्ड के पूरे ओवरऑल परफॉर्मेंस के बारे में। यार ये बिल्ड आपको 2K में एडिटिंग करवा देगा, वेलोरेंट, फ्री फायर, BGMI, माइनक्राफ्ट की गेमिंग प्लस स्ट्रीमिंग करवा देगा बहुत ही आराम से।
और बाकी जितनी भी गेम्स हैं, बेसिकली जितनी भी गेम्स हैं, ट्रिपल GTA 5 जैसी हो गई, वॉच डॉग्स हो गई, इन सभी गेम्स को चला के देगा मजे से। तो आप इनका एक्सपीरियंस ले सकते हो सिर्फ गेम प्ले का, आप खेल सकते हो बड़े आराम से, कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली। तो यार उम्मीद करता हूँ आपको ये बिल्ड पसंद आएगा, मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को आप लाइक करो, अगर आप चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि फ्यूचर में जो वीडियो आएगी सबसे पहले मिलेगी आपको उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन। तो गाइस चलता हूँ, मिलता हूँ आपको नेक्स्ट ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ गाइस, ऑलवेज गिव योर बेस्ट।